बार फिर से मैं आ गया हूँ आप लोगों के लिए एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो चलिए चलते हैं। आपने थंबनेल देख करके तो पहचान ही लिया होगा कि मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। इससे पहले अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि मेरी वीडियो कैसी लगे। तो चलिए चलते हैं।